सभी साथियों को मेरा नमस्कार। साथियों, मैं भूपेंद्र कुमार सहारनपुर एक्यूप्रेशर में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, आज मैं कलर थेरेपी के माध्यम से बहुत ही अच्छा उपचार लेकर आया हूं सर्दी व खांसी के लिए। तो इसके लिए हमें लेफ्ट थंब में इस प्रकार से ऑरेंज कलर लेना है और इस प्रकार से 2 बड़ी जीरो हमें बनानी है, इस प्रकार। तो साथियों, ये हमारा सर्दी व खांसी के लिए हमारा उपचार हो जाएगा और ये सिर्फ लेफ्ट हैंड में करना है, लेफ्ट हैंड के थंब पर करना है। धन्यवाद साथियों।